अरे ये क्या, यहाँ पे तो ट्रेन चल रही है और यहाँ पे जंगली जानवर भी इतने सारे और इतने सारे खिलौने। अरे ये क्या, यहाँ तो रंग बिरंग की गाड़ियाँ हैं। वाह, ट्रेन के ऊपर यहाँ पे तो पुल बना हुआ है। इस पुल से सारी गाड़ियाँ यहाँ पर से जाएंगी। चलो एक एक करके गाड़ी को जाने देते हैं। यहाँ से पहले ऑटो को जाने देते हैं। यहाँ पे ऑटो रिक्शा भी है पहले। चलो पहले ऑटो रिक्शा को यहाँ से ले चलते हैं। ओहो कितना प्यारा ऑटो रिक्शा है। चलो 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 जल्दी चलो। ये तो रुक रुक के चल रही है। चलो चलो ये इसे भी नीचे अब उतार देते हैं। ये नीचे उतर गया ऑटो रिक्शा। ये तो गिर गया। ओ नो, ओहो ये क्या, ये तो जेसीबी है यहाँ पे। चलो जेसीबी तुम चलो, अब जेसीबी को भी ले चलते हैं। ये क्या, यहाँ तो रास्ता खराब है। ये तो धीरे धीरे गाड़ियाँ चल रही है। कोई बात नहीं, धीरे धीरे ये तो चली जाएगी। ये तो जेसीबी भी गिर गया। ओहो ये क्या, ये तो ऑरेंज कलर की बस है। चलो इसे भी ले चलते हैं। रास्ता तो बहुत खराब है। चलो चलो कोई बात नहीं, आराम से चलते हैं। ये बस भी नीचे गिर गया। ओ नो, बस भी गिर गया। ये क्या, यहाँ पे तो कार है येलो कलर की। कितनी प्यारी कार लग रही है। चलो कार तुम चलो, इसे भी आराम से ले चलते हैं धीरे धीरे करके। चलो ये कार भी अब नीचे उतर जाएगी। चलो ये कार भी नीचे गिर गई। ओहो ये क्या, इतने सारे खिलौने हैं यहाँ पे। अरे ये क्या, ये तो डंपर है और डंपर भी, ये तो छोटी वाली गुड़िया है। ये डंपर में गुड़िया कहाँ से आ गई। चलो कोई बात नहीं, गुड़िया को भी यहाँ से ले चलते हैं। सड़क से इसे पार कर देते हैं। ये रोड बहुत ही खराब है। चलो यहाँ से अच्छे से जाना, गिर ना जाना। चलो इसे आराम से उतारते हैं। ये चलो ये, अरे ये क्या, ये तो भी गिर गया। चलो कोई बात नहीं, सभी गाड़ियों को खड़ा कर देते हैं। अरे ये क्या, यहाँ तो और सारे खिलौने हैं। इतने रंग बिरंग के खिलौने हैं और नीचे तो ट्रेन भी है। ट्रेन पे ही सारे खिलौने गिर गए हैं। अब क्या करें। चलो इन सभी गाड़ियों को खड़ा करके यहाँ से निकाल देते हैं, तभी तो ट्रेन चलेगी। ट्रेन भी गिर चुकी है। ये क्या, यहाँ पे तो खतरनाक इतने सारे जंगली जानवर आ रखे हैं। ये क्या, चलो इन सभी को गन से शूट कर देते हैं। इन सभी को मारकर जंगल में डंपर में डालकर छोड़ देंगे। इतने सारे जंगली जानवर थे। चलो इन सभी को तो मार गिराएं। अब क्या, इन सभी को डंपर में डालकर जंगल में छोड़ देंगे। चलो डंपर, इस डंपर में डाल देते हैं। एक करके इतने खतरनाक जंगली जानवर आ गए थे और ये ट्रेन पे आके खड़े हो गए थे, तो ट्रेन कैसे चलती। चलो इन सभी जानवर को डंपर में डालकर जंगल में छोड़ देते हैं। इतने सारे खतरनाक जानवर आ रखे थे। चलो तुम सब जंगल में ही रहना और यहाँ नहीं आना। यहाँ पे तो ट्रेन चलती है, ट्रेन चलेगी यहाँ पे, तो तुम लोग जाओ, जंगल में ही रहना। अब क्या, इतने सारी गाड़ियाँ यहाँ पे तो गिरी हुई है। पहले इन सभी गाड़ियों को यहाँ से निकाल देते हैं। चलो एक एक करके पहले तो कार को निकाल लेते हैं। ये क्या, ये तो येलो कलर की पीली कार है। चलो इसे कार को पहले भेज देते हैं। ये भी जाएगी। ओ नो, ये भी चली गई। अब क्या रह गया, ये तो ऑटो रिक्शा है। चलो ऑटो रिक्शा को भी बाहर निकाल देते हैं। उसके बाद तो ट्रेन चलेगी यहाँ पे। ओहो ओ नो, ये तो ऑटो भी चलने लगी। वाह, बहुत अच्छे बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया। ये क्या, ये तो जेसीबी है। चलो जेसीबी को भी बाहर निकाल देते, ये भी चला जाएगा यहाँ से, तभी तो ट्रेन चलेगी यहाँ पे। चुक चुक चुक। चलो सभी गाड़ियों को बाहर निकाल दिए और ट्रेन चलेगी यहाँ पे। वाह कितना प्यारा लग रहा है। ट्रेन तो चल रही है अपनी पटरी पर, आराम से ट्रेन चल रही है। और ट्रेन के ऊपर तो यहाँ पे पुल बना हुआ है। ओहो ये क्या, ये तो गुड़िया है और इसे तो स्नैक ने काट रखा है। ओ नो, ये तो रो रही है। चलो स्नैक को यहाँ से हटा देते हैं। ये तो गुड़िया रोने लगी है, स्नैक ने काट लिया है लगता है गुड़िया को। चुप हो जाओ, चुप हो जाओ, नहीं रो, चुप हो जाओ तुम। कितनी प्यारी डॉल है। चलो तुम बिस्किट खा लो, पार्ले जी बिस्किट तुम खा लो गुड़िया, और चुप हो जाओ, रोना नहीं। ये क्या, यहाँ पे तो छोटा वाला मोर है, ऑरेंज कलर का मोर है। वाह ये क्या, ये तो डमरू बजाता है खरगोश। ये तो छोटा वाला खरगोश है और डमरू भी बजाता है। ये कितना प्यारा लग रहा है। चलो तुम यहाँ पे आराम से रहो और डमरू बजाते रहना, आराम से इंटरटेनमेंट करो। वाह कितना प्यारा खरगोश से छोटा सा। ये क्या, ये तो मोटू है और ये मोटू तो गाड़ी पे खड़ा है। तुम यहाँ पे कैसे आ गए। तुम तो नीचे खड़ा रहोगे, गाड़ी पे क्यों रहोगे। तुम बहुत ही बदमाश हो गए हो मोटू, तुम यहीं पे रहो।
ये तो बहुत ही बदमाश हो गया है। ये गाड़ी है, कितना प्यारा लग रहा है। ये छोटू सा ट्रेन है। वाह, ये क्या, ये तो मोर है। ये तो बड़ा वाला मोर है। अरे वाह, कितना प्यारा है। ये तो मोर के ऊपर एक मोर है। वाह, कितना प्यारा लग रहा है। वाह, कितने सारे रंग बिरंग के खिलौने हैं यहाँ पे। बच्चों, ये वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को सब्सक्राइब करें एंड ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो शेयर करें, लाइक करें। बच्चों, ये क्या, यहाँ पे तो छोटी गुड़िया है। वाह, कितनी प्यारी गुड़िया है। और ये तो बड़ी गुड़िया है। बड़ी गुड़िया तो और भी ज़्यादा खूबसूरत लग रही है। चलो, बड़ी गुड़िया के साथ छोटी गुड़िया को भी रख दे। यहाँ पे कितनी प्यारी गुड़िया है। ये क्या, यहाँ पे तो ये बिस्किट खा रहा है डॉगी। वाह, चलो बिस्किट ही तुम खाओ डॉगी। ये क्या, ये तो यहाँ पे स्पाइडरमैन है। इन सभी की रक्षा करने के लिए यहाँ पे दो स्पाइडरमैन है। ये क्या, एक और गुड़िया है। कितनी सारी गुड़िया यहाँ पे है। चलो, ये गुड़िया तो कुरकुरे खा रही है, मजे कर रही है। इतने सारे रंग बिरंग के खिलौने हैं। कितने प्यारे प्यारे खिलौने हैं और गुड़िया भी बहुत ही प्यारी लग रही। इतने सारे खिलौने और गाड़ियाँ थी। वाह, कितने सारे खिलौने हैं। बाय बाय बच्चों, इतने सारे खिलौने। वाह, कितने अच्छे अच्छे खिलौने।